हेलो दोस्तों, वर्ल्ड रहस्य में आपका स्वागत है। मैं आप लोगों को एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहा हूं जहां पक्षियां आत्महत्या करती हैं। भारत के असम राज्य में एक जगह है जतिंगा घाटी, जहां हर साल बरसात के मौसम में सैकड़ों पक्षी रहस्यमयी ढंग से रात के समय अपनी जान दे देते हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि धुंध, तेज हवा और रोशनी की वजह से पक्षी भ्रमित होकर इमारतों और पेड़ों से टकरा जाते हैं, लेकिन स्थानीय लोग इसे आत्महत्या मानते हैं। आखिर क्यों सिर्फ यही घाटी और यही समय? आज तक यह रहस्य पूरी तरह से सुलझ नहीं पाया। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हो दादा किसान।